गाइस आज है हमारा फन डे क्योंकि आज हम जा रहे हैं घूमने के लिए। तो आज हम भोपाल के फेमस जमजम होटल में जा रहे हैं। जो लोग जाते हैं उन्हें पता होगा कि यहाँ का खाना बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। तो आज हम बच्चों के साथ में यहाँ पे आए हैं। उसके बाद हमने ऑर्डर दिया तंदूरी चिकन का, जो कि बहुत ज़्यादा यमी होता है यहाँ का। उसके बाद हमें लगा कि हमें कुछ और भी खाना चाहिए, तो हमने ऑर्डर कर दिया बटर चिकन एंड नान, क्योंकि जमजम होटल का फेमस एंड बहुत ज़्यादा यमी फूड है। तो उसको खाने के बाद में हम निकले घर के लिए एंड हम ऐसे ही मिलते रहेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।